तो आप सभी को राम राम। इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आप देख ही रहे हैं ये MG हेक्टर का फ्राविल है। जब गाड़ी चल रही थी तो गाड़ी जब ऑन रोड पे चलती थी तब टिक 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 आवाज़ आ रही थी। तो इसीलिए ये हमने गेयर उतारा था और गेयर में जब गेयर उतारा फ्राविल खोला तो इसमें फ्राविल से ही आवाज़ निकला। आवाज़ आपको सुना रहे हैं, आप सुन। तो फाइनली आप आवाज़ आपने सुनी है। ये आवाज़ इस तरीके की होती नहीं है। ये इसमें आवाज़ मतलब मेटल कट गया अंदर का और इसलिए ऐसी आवाज़ हो गई। तो नई में ऐसी आवाज़ नहीं होती है, तो हम इसमें रिप्लेस करेंगे। ऐसे ही वीडियो के लिए इस चैनल को फॉलो ज़रूर।